आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर वर्तमान समय आसुची किछि बड़ खबर। वर्षारे भिजिब पार्वण। चलित दुर्गा पूजा राज्य में प्रबल बर्षिब। एपटे अक्टोबर में पुणी सृष्टि होपारे आउ एक लघुचाप। एने पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग विभाग। पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर और यार पार्श्ववर्ती अंचल में अक्टोबर द्वितीय सप्ताह बेलू लघुचाप सृष्टि होपारे। प्रभाव में अक्टोबर 4 तारिख रु 10 तारिख मध्य प्रबल वर्षा को नहीं पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग विभाग। तेबे राज्य में आसंता 24 घंटा मध्य केउं सबु जिल्लागुड़िक येलो वार्निंग जारी कर जायछि। कोहला पवन सांग को बिजुली घड़घड़ी ता सहित हालुकर मध्यम धरणर वर्षा होइपारे। चलतु एने कौन रही अपडेट देखा, किंतु ता आगुर आपण मैंने वीडियो को लाइक करनियंतु, ता सहित चैनल को सब्सक्राइब करी आपण मानकर केउं जिल्ला कमेंट करी जणांतु। कोहला पवन सांग को वज्रपात नहीं आगामी 2 दिन पर केतेक जिल्ला को येलो वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग। कोहला पवन सांग को वज्रपात नहीं आगामी 24 घंटा मध्य 11 जिल्ला को येलो वार्निंग जारी होइछि। तेबे सही जिल्लागुड़िक हेउछि मालकानगिरी, कोरापुट, नवरंगपुर, कलाहांडी, रायगड़ा, कंधमाल, नुआपड़ा, बलांगीर, बरगड़, केन्दुझर और मयूरभंज जिल्ला को। सेहीपरि 1 तारिख बेलू कोहला पवन सांग को वज्रपात को नहीं 10 जिल्ला को येलो वार्निंग जारी होइछि। सही जिल्लागुड़िक ହେଲା मालकानगिरी, कोरापुट, नवरंगपुर, कलाहांडी, रायगड़ा, गजपति, गंजाम, कंधमाल, केन्दुझर, मयूरभंज। भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर जारी होइतिबा एक ट्वीट यह सूचना मिली। आसंता अक्टोबर 6 तारिख में पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर में लघुचाप सृष्टि हेब। पूर्व केन्द्रीय बंगोपसागर और संलग्न थाईलैंड रे मध्य आउ एक लघुचाप सृष्टि हो पारे, किंतु ओडिशा उपर यार प्रभाव रहिबनी। वरिष्ठ पाणीपाग विशेषज्ञ प्रोफेसर सुरेंद्रनाथ पशुपालक एने पूर्वानुमान करिसेंती। डॉक्टर पशुपालक कहिसेंती अक्टोबर 2 तारिख में पश्चिमबंगर उत्तर में एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि हेब। परवर्ती 3 दिन में बांग्लादेश और उत्तर पूर्व भारत में वर्षा हेबार संभावना रही। अक्टोबर 6 तारिख में पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर में एक लघुचाप सृष्टि हो पारे। यह आंध्र प्रदेश और तेलंगाना को मुहाई तमिलनाडु और दक्षिण आंध्र में वर्षा कराई पारे। अक्टोबर 6 तारिख में पूर्व केन्द्रीय बंगोपसागर और संलग्न थाईलैंड उपकूल एक घूर्णिबलय सृष्टि हेब। यह प्रभाव में पूर्व अंडमान सागर में लघुचाप सृष्टि हेब। फल तमिलनाडु में बड़ वर्षा हे बोली से प्राथमिक आकलन करिसेंती। तेबे यह विशेष घनीभूत हेबनी। ओडिशा रे विशेष वर्षा नहीं। धान क्षेत्र में पानी बांधि रखंतु। ओदा माटी रे शीघ्र रबी फसल लगांतु बोली परामर्श दैछंती।